देख रहा है, बिहार की जनता देख रहा है। 15 जिला में जो बाढ़ आया है, सरकार तो सर्वे कर रहा है, हवाई जहाज से घूम रहे हैं। हम लोग बोल रहे हैं तो खराब लगता है, आप लोग को भी खराब लगता है। तो हवा में उड़ रहे हैं जहाज, तो हेलीकॉप्टर से खाना तो गिराना चाहिए, इंतजाम करना चाहिए सरकार को। और चूँकि पशु है, उसका चारा चाहिए, माल जाल का क्षति इतना हो रहा है, रोड कट गया है। उसके लिए तो क्या कर रहे हैं, भरपाई करना चाहिए। रोज बांध टूट रहा है। सरकार को इंतजाम करना चाहिए माल जाल के। आदमी परेशान है, आदमी 25 गो आदमी मर गया है, दहा गया है उसमें पानी में। तो इसके लिए क्या कर रहे हैं, न मुआवजा दे रहे हैं, न खाने पीने का सामान दे रहे हैं, न रहने का पोलोथीन दे रहे हैं, न किरासन तेल दे रहे हैं कि कम से कम अगरबत्ती देते कि जला के वहाँ रोड के किनारे लोग बसे हुए हैं। अपना इंतजाम लोग कर रहा है, अपना खाने पीने का दुकान से खरीद रहा है, वो बेचारा। मैडम चूहा लोग मार के खा रहा है, खाने के लिए चूहा घूम तक नहीं मिल रहा है। परंपरा है चूहा खाने का, मछली या चूहा लोग तो खरीदो करता है। मुख्यमंत्री जी कोई राहत नहीं दे रहा, तब कैसा पेट वो अपना पालेगा, क्या करेगा बेचारा गरीब आदमी, क्या करेगा। कितना सबके पास अनाज है, पानी है कि ढोले चले पानी में, जान बचाओ कि अनाज पानी ढोए घर से, सब सामान छोड़ के तो रोड के किनारे आके बसा हुआ है। सरकार की तरफ से कहा जा रहा है किचन चलाया जा रहा है, कुछ नहीं हुआ, खाली खाता पुर्ती हो रहा है, कागज पर फाइल पर हो रहा है, कोई नहीं वो लोग का व्यवस्था हो रहा है, न रहने का। ऊपर से धूपा है, बारिश हो रहा है, ऐसे ही गाँव में है, इसके लिए छतरी चाहिए ना। पोलोथीन देने में ट्रेन तो देता, आज मुख्यमंत्री तो कुछ नहीं, चूड़ा मीठा बांटता। मुख्यमंत्री जी आप जवाब देंगे आज सदन में क्या बोलेंगे, सदन में झूठ का तो बोलेंगे और क्या बोलेंगे, रिकॉर्ड कराएंगे अपना और क्या करेंगे।